हरे भरे जंगल में एक बड़ा रंग बिरंगा तोता पेड़ पर बैठा गाना गा रहा था। तभी नीचे फूलों के बीच खेलता हुआ एक छोटा प्यारा जिराफ दिखाई दिया। दोनों की नजरें मिलीं और मुस्कान के साथ दोस्ती हो गई। वे साथ में पतंग उड़ाने लगे और नदी किनारे कंकड़ों से छोटी नाव बनाई। फिर एक मजेदार दौड़ लगी, तोता ऊपर उड़ता और जिराफ नीचे दौड़ता। इंद्रधनुष देखकर दोनों ने तालियां बजाईं और पेड़ की छांव में बैठकर फल खाए। तोते ने मधुर गाना गाया और जिराफ झूमने लगा। सूरज ढलते समय दोनों गले मिले और बोले, हमेशा अच्छे दोस्त रहेंगे।